हमारा कूलर ठंडी हवा क्यों देता है? देखिएगा तो उसके पीछे फिन्स लगे होते हैं। उन फिन्स पे जब एयर टकराती है तो उस पर हल्का हल्का पानी रहता है जो कूलर में गिरता है। यहाँ पे एयर जब टकराती है तो इसके ऊपर जो मॉलिक्यूल होते हैं ना वाटर के, उनको वो एनर्जी देती है, क्योंकि वाटर का हीट एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी एयर से ज़्यादा होता है। तो इनसे ये हीट लेके ये इवेपोरेट होता है। जब हीट लेता है तो हवा क्या होती है? ठंडी होती है। और यहाँ लगा होता है फैन एयर को सक करके हमारी तरफ फेंकता है तो हवा ठंडी आती है। और इस प्रॉपर्टी के चलते जब ये एयर से भी एनर्जी लेता है और नीचे वाटर से भी एनर्जी लेता है, फिर इवेपोरेट होता है, तो जो कूलर में पानी होता है उसका भी टेम्परेचर नॉर्मल टेम्परेचर से डाउन होता है। इसी तरह जितना जितना ठंडा पानी होता जाएगा उतनी आपको ठंडी मिलती जाएगी। एक लिमिट तक ये